बहुत लोगों को ये नहीं पता कि वीएन ऐप में फ्री में साउंड इफ़ेक्ट लगा सकते हैं बिना नेट चालू किए। तो सबसे पहले एक अपनी कोई वीडियो सेलेक्ट कर लेनी है। सेलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। सेलेक्ट होने के बाद यहाँ पर ऊपर म्यूज़िक का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पे क्लिक करना है। म्यूज़िक ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको 3 ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पर बीच वाले ऑप्शन में क्लिक करना है आपको। जैसे ही आप बीच वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। देखिए यहाँ पर कितने सारे साउंड इफ़ेक्ट हैं, इनमें से आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। जैसे इतने सारे साउंड इफ़ेक्ट हैं, इनमें से कोई भी और यूज़ कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर इतने सारे हैं, कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं जो आपको पसंद आए। जैसे कि मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ कि इतने सारे साउंड इफ़ेक्ट फ्री में आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जो साउंड इफ़ेक्ट चाहिए उस पे क्लिक करके आप उसको यूज़ कर सकते हैं अपने वीडियो के अकॉर्डिंग। जैसे कि मैं यहाँ पर लगा के दिखा रहा हूँ, जैसे कि मैंने एक यूज़ किया है तो यहाँ पर देखिए ऊपर यहाँ पर लग चुका है। अब अपनी वीडियो के अकॉर्डिंग जहाँ चाहें जहाँ